सो व्हाट इज पॉलीनोमियल? आपने अब तक जो डेफिनेशन की है, एनी अलजेब्रिक एक्सप्रेशन in which exponent of the variable, in which exponent of the variable is only whole number. Any algebraic expression in which exponent of the variable is only whole number. Clear? Exponent of the variable kya hota hai? Suppose I have taken x square plus 3x plus 4. It is an expression. Expression kya hota hai? Jab hum kisi bhi statement ko present karte hain using alphabets, numerical and any of the four operations. तो वो क्या बनता है? एक्सप्रेशन बनता है. क्लियर? अब इसमें क्या है कि पॉलीनोमियल है कि नहीं, क्या चेक करना है आपने? हियर वेरिएबल इज x, पावर इज 2. हियर वेरिएबल इज x, पावर इज हियर एक्सपोनेंट. एक्सपोनेंट इज 1 एंड हियर 4, x रेज पावर 0. तो जितनी भी यहां पे x रेज पावर है, यहां पे 2 है, हियर इट इज 1 एंड हियर इट इज 0. If the power of the variable or exponent of the variable is whole number, तो उसको हम क्या बोलते हैं? 0, 1 and 2. These are whole numbers. तो ये क्या होगी? एक polynomial. Clear? And then second example we can take x cube plus 1. It is also polynomial because here exponent of the variable is whole number. अगर मैं example लेती हूँ, x raise power 1 by 2 plus 5, it is not a polynomial. Reason, power is 1 by 2. Here x raise power 1 by 2, exponent is 1 by 2, and 1 by 2 is not 1 by 2, you have that which does not belong to whole numbers. So it is not a polynomial. सबको बताओ कि polynomial के examples इसको लिखते कैसे हैं? सो एनी एक्सप्रेशन ऑफ द फॉर्म px इज इक्वल टू a n x रेज पावर n प्लस a n माइनस 1 x रेज पावर n माइनस 1 प्लस a n माइनस 2 x रेज पावर n माइनस 2 एंड सो ऑन लाइक दिस कहां तक प्लस x2 a2 x2 plus a1 x1 plus a1. और इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, px is equal to a0 plus a1 x1 plus here power a1 x1, here also power. ठीक है, a1 x is power 1, a2 x is power 2 and so on like this an x is power n. इसको हम बोलते हैं ये क्या है? Polynomial. It is a polynomial. Clear? Now, यहाँ पे ये a naught, a one, a two, ये क्या है? A i. ये सारे क्या हैं? These are the coefficients. और ये कौन से हैं? Belongs to real number. ये real number होंगे. कोई भी number हो सकता है. A naught, a one, a two, up to a n. ये सारे क्या हैं? Real numbers हैं. और यहाँ पे जो पावर ऑफ एक्स है वो क्या है? एन इज एनी, एन इज एनी होल नंबर. ठीक है, एक्स इज पावर, जो एन इसमें आ रहा है वो क्या है? होल नंबर है. क्लियर? एन बिलोंग्स टू होल नंबर. 0 1 2 मीन्स पावर में कहीं पे भी अंडर रूट नहीं होना चाहिए, फ्रैक्शन नहीं होना चाहिए, सिर्फ और सिर्फ होल नंबर होना चाहिए. क्लियर? नेक्स्ट इज द टाइप ऑफ पॉलीनोमियल्स. आपने पॉलीनोमियल्स की टाइप्स करी होगी 9th क्लास में. अभी तक मैं वही रिवाइज करी हूँ, व्हाटएवर यू हैव डन बिकॉज इट इज प्रोग्रेसिंग. हाँ जी, इसमें है सबसे पहले डिग्री के अकॉर्डिंग हम कंपेयर करते हैं. ठीक है, इफ डिग्री ऑफ वेरिएबल
and then name of the polynomial. Degree of the variable and name of the polynomial. अब आपको पता है कि degree क्या होती है? If degree is zero, zero कौन सी polynomial की degree होती है? आपने पिछली क्लास में पढ़ा होगा constant polynomial. Constant polynomial जो है वो दो type की होगी, या तो वो constant zero होगा या वो non-zero होगा. If Px is equal to zero, तो इसको हम बोलते हैं zero polynomial. And if Px is equal to k, where k is any real number, लेकिन k की value r minus zero, इसका मतलब है k k जो है कोई भी real number है, लेकिन वो zero नहीं है. It means it is non-zero constant. अगर k non-zero constant है, तो उसकी degree कितनी रहेगी? We can write Px is equal to k into x to the power zero. और कोई भी method नहीं है. तो non-zero constant polynomial की degree कितनी होती है? Zero होती है. और zero polynomial की, if Px is equal to zero, zero क्या कहते हैं? Zero into x to the power one. 0 into x raised power 2, 0 into x raised power 100. तो यहाँ पे क्या है? Power of the variable is not fixed. तो जो आपके पास 0 polynomial है, उसकी degree क्या है? Not defined है. Is that clear? Degree of 0 polynomial is not defined. तो इसलिए हम यहाँ पे, if degree of the variable is 0, तो polynomial कौन सी हुई? Constant polynomial, लेकिन वो constant polynomial कौन सी है? Non-zero constant polynomial. Non-zero constant polynomial, if degree is zero. Degree of zero polynomial is not defined. वो भी constant polynomial. Second is, if degree is 1, for example, Px is equal to 2x plus 5, it is the example of the polynomial with degree 1. X to the power kitna hai? 1 hai. Variable hum 1 hi consider karenge, theek hai? Polynomials in 1 variable. To yahan pe kya hai? Degree 1 hai. Iska jab bhi aap graph banaoge, it will always be a straight line. Straight line hi banega. So that is why it is called linear polynomial. Name of the polynomial is linear. Next is, आपने अगर इसकी example देनी है, तो इसकी example क्या दे सकते हो? Degree zero वाले की, Px equal to 5. कोई भी constant लिख दो. इसमें क्या रहेगा? 5 क्या कहते हैं? 5 into 1 raised to power 0. So degree will be 0 and it is constant polynomial. Next is, if the degree is 2, if the degree is 2, it is quadratic polynomial. आपने बहुत सारे examples किए 8th class में factorization of quadratic polynomial. ठीक है, quadratic equations उनके roots find होते हैं, जिसमें degree कितनी होगी? 2 होगी. So example अगर आपने देखनी है तो px is equal to 3x square plus 5 power 2 है maximum. ठीक है, degree क्या होती है? Degree of the polynomial is the maximum power of the variable in a term of a polynomial. तो maximum power 2 है. We can give another example, qx is equal to x square plus 5x plus 3. यहाँ पे भी power maximum कितनी है? 2 है. So it is also quadratic polynomial. Next is,
if the degree is 3, if the degree is 3, then what will be there? It is cubic polynomial. And if degree is 4, it is biquadratic. It is biquadratic, or we can say quartic. Or we can say second name is quartic polynomial. Yeah. So aapki syllabus mein kahan tak hai? Degree 3 tak. So next is again type of polynomial on the basis of terms. यहाँ पे क्या था, डिग्री के बेस पे हमने डिस्कस कर लिया पॉलीनोमियल्स. नाउ ऑन द बेसिस ऑफ नंबर ऑफ टर्म्स. आई होप इट इज क्लियर टू यू ऑल. देन पॉलीनोमियल्स ऑन द बेसिस ऑफ number of terms. So here are number of terms and then name of the polynomial. So number one, if zero term तो possible नहीं है ना, polynomial है तो कुछ ना कुछ तो होगा, चाहे उसमें zero है, ठीक है? If there is only single term, number of terms, अगर एक ही term है polynomial, one term, तो उस polynomial को हम क्या बोलते हैं? Polynomial with single term, सबको पता होगा, it is called monomial. Mono means one. If it is two, आज के अंक का थोड़ा सा टेढ़ा सेट हुआ है. नंबर टू, इफ नंबर ऑफ टर्म्स आर टू, टू टर्म्स को हम क्या बोलते हैं? बायनोमियल. लिप सिंक सबने कर लिया, यू ऑल हैव टू आंसर योर सेल्फ. इफ द नंबर ऑफ टर्म्स थ्री, देन trinomial. If number of terms 4, it is quadrinomial. These are the special names according to the number of terms. ठीक है? Otherwise, इन सबको ये किस category में आती है? Polynomials की category. Polynomials. Yes, अगर आप रिमाइंडर थ्योरम, उसका यूज आपको आना चाहिए. उसमें क्या है, इफ एक्स इज इक्वल टू ए इज पहले तो इफ एक्स इक्वल टू ए इज ए जीरो ऑफ पी एक्स, देन पी ए विल बी जीरो. ये वाला कॉन्सेप्ट जब आपको यूज करना है, जब आपको पी एक्स किसी भी फॉर्म में आपको इन द टर्म ऑफ के दिया हुआ है और आपको बोला है कि एक्स माइनस के फैक्टर है. इफ एक्स माइनस के इज फैक्टर, देन वी कैन पुट एक्स इक्वल टू ए. एंड इफ एक्स इक्वल टू ए डालने से पॉलीनोमियल का आंसर जीरो आता है, वो दैट इफेक्ट है. जब हम किसी भी पॉलीनोमियल को पी एक्स को एक्स माइनस के से डिवाइड करते हैं तो हमारे पास जो रिमाइंडर है वो क्या होता है, पी ए. पी ए एक्स की वैल्यू हम ए डालते हैं. और अगर रिमाइंडर जीरो है, इफ पी ए इज जीरो, इट मींस एक्स माइनस ए उसका क्या हो गया, एक फैक्टर हो गया. इट मींस पी एक्स कैन बी रिटन एज एक्स माइनस ए इंटू क्यू एक्स. क्यू एक्स क्या है इसका, कोशेंट. आपने रूल किया होगा डिविजिबिलिटी का, ठीक है? उसमें क्या करते हैं हम, इसको क्या बोलते हैं,
डिविडेंड बोलते हैं, ये डिवाइजर है और ये कोशेंट है. डिविडेंड इज इक्वल टू कोशेंट इनटू डिवाइजर प्लस रिमाइंडर, और अगर रिमाइंडर जीरो है तो आपके पास पॉलीनोमियल किस फॉर्म में हो गई, एक्स माइनस ए इंटू क्यू एक्स. और अगर एक्स माइनस ए इसकी जीरो है तो यहाँ पे ए माइनस ए आपकी वैल्यू क्या आ जाएगी, जीरो आ जाएगी. सो पी एक्स विल बिकम जीरो. एक्स मीन्स यहाँ पे पी ए की वैल्यू ए माइनस ए इंटू क्यू एक्स, सो पी ए विल बी जीरो. ये फैक्टर थ्योरम है कि एक्स माइनस ए फैक्टर है. और अगर आपने रिमाइंडर निकालना है तो क्या करोगे, पी ए शुड बी रिमाइंडर. अगर आपने इसको x माइनस ए से डिवाइड किया है, आपको नहीं पता ये फैक्टर है या नहीं है, तो पी ए विल बी रिमाइंडर. इन दैट केस इट मे और मे नॉट बी जीरो. क्लियर? सो वेल पी एक्स इज डिवाइडेड बाय x माइनस ए, देन remainder is PA. Remainder is PA. ये सबको पता होना चाहिए. We have to use this. Now we are going to start chapter polynomial of class 10th. ये basic सबको आने चाहिए. अब है what is the geometrical mean of, geometrical meaning of zero of a polynomial. तो zero पे polynomial क्या होता है कि अगर हमारे पास कोई polynomial px है, let it be x square minus 4x plus 2. You all must be knowing it is. इसको हम क्या लिखेंगे, x minus, let it be four. ठीक है, यू ऑल मस्ट बी नोइंग इट इज x माइनस 2 होल स्क्वायर. ठीक है, जब भी हम इसको एक्सपेंड करेंगे इन स्क्वायर, माइनस 2 इंटू 2 4 इंटू x, 4x प्लस b स्क्वायर दैट इज 4. तो इसमें क्या इसके जीरो हो जाएंगे, x इक्वल टू 2 एंड x इक्वल टू 2, ये जीरो होगी इसकी. ठीक है, इसका मतलब क्या है कि अगर हम p 2 फाइंड आउट करें इट विल बी जीरो, p 2 की वैल्यू जीरो होगी. तो ये जो p है इट इज अ फंक्शन ऑफ x. जैसे हमने 8th क्लास में आपने ग्राफ प्लॉट किए होंगे, y is equal to px को हमने y ले लिया, y is equal to x square minus 4x plus 4. ठीक है, इसकी zeros find out करनी है हमने graphically. तो क्या करते हैं, हम इसका ग्राफ प्लॉट कर लेते हैं. आफ्टर प्लॉटिंग ग्राफ हमारे पास जो आंसर आता है, ठीक है, इसकी आपको पता है सबको, y is equal to x minus 2 होल स्क्वायर. तो जीरोस क्या हो गए इसमें, x is equal to 2, रिपीटेड जीरो हो गए. क्लियर, x is equal to 2 will be the zero. अब हम कोई भी पॉलीनोमियल कंसीडर करें, सपोज y is equal to x plus 5, इसकी जीरो क्या होगी. ठीक है, जब हम y x की वैल्यू ऑब्वियस x plus 5 equal to 0 के भी हो, x is equal to माइनस 5. तो जब आप इसमें माइनस 5 पुट करोगे x की वैल्यू, प्लस 5 इट विल बिकम 0. तो y की वैल्यू 0 कब होती है, व्हेन x इक्वल टू माइनस 5. तो आपके पास x प्लस 5 इज इक्वल टू 0 है, ये वाला ग्राफ है. ठीक है, इसको आपने जब प्लॉट करना है तो आपके पास y की वैल्यू क्या आ रही है, 0 आ रही है. x इक्वल टू 5 कौन सा ग्राफ होता है, इट विल बी पैरेलल लाइन और नॉट, पैरेलल टू व्हिच एक्सिस, it will be parallel to y axis. clear? तो जब भी हम इसका ग्राफ प्लॉट करेंगे, x is equal to, इसको जब आप सॉल्व करोगे, x की वैल्यू कितनी होगी, माइनस 5. ठीक है, x is equal to माइनस 5. तो माइनस 5 x, let it be माइनस 5, ये वाली लाइन होगी, x is equal to माइनस 5, it will be a graph line parallel to y axis. x axis को कहाँ पे टच कर रही है, कहाँ पे इंटरसेक्ट कर रही है, ये जो पॉइंट है इसकी x axis की वैल्यू, यहाँ पे ये x axis को कट कर रही है, दैट इज द जीरो ऑफ द पॉलीनोमियल. ठीक है, तो ज्योमेट्रिकली जीरो क्या होता है, इट इज अ पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन विद द x axis, उसका x कोऑर्डिनेट लेना है. सपोज करो मैंने यहाँ पे कोई ग्राफ बना दिया, इसमें जीरोस कहाँ कहाँ पे होगी, यहाँ पे पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन विद x एक्सिस है, और उसका सिर्फ आप
वेट लेना है. सपोज दिस वैल्यू इज 3, 4, 5. तो इसमें जीरोस क्या होगी, x = 3, x = 4, x = 5. इसको हम कल कंटिन्यू करेंगे, ठीक है. दोबारा से हम डिस्कस करेंगे जीरोस का. होमवर्क यू विल गेट इट हियर ग्रुप.